राव की आपने बात कर ही दी है तो बाबू राव की भी हो जाए। अरे बस कर बाबा, ये साला मेरे को इतना टेंशन होता है ना रे। अरे बाबा मेरे को कल मालूम पड़ा, साला मेरे को कोई बोला कि लखनऊ के लोग इतना ज्यादा रूल फॉलो करते। साला एक आदमी गाड़ी में जा रहा था, पहले लेफ्ट देखा फिर राइट देखा, मोटरसाइकिल चला रहा है, पहले लेफ्ट देखा फिर राइट देखा। मैं बोला क्या मस्त आदमी है साला, ऐसा आदमी होना चाहिए जो रूल फॉलो करता है। इस साला मेरा बाजू वाला बोला अरे बाबू राव इस साला गुटखा थूकने के लिए जगह ढूंढ रहा है। मैंने कहा इसकी मां का मेरे को नहीं मांगता, यह श्याम मेरे को लेकर जा रहा है यहां से। नवाजुद्दीन सिद्दीकी इसके मां का मेरे को इतना तकलीफ है ना, 15 मिनट तक अपनी सांस को रोक सकता है मैं, मेरे को तकलीफ नहीं होता, लेकिन मां कसम मेरे को इतना तकलीफ है। सलमान भाई का मैं चड्डी साफ करता, बनियान साफ करता, गाड़ी साफ करता, पोछा लगाता, सलमान भाई मेरे को पगार के नाटक खाली 20 पूरी देता। मां कसम मेरा जिंदगी नरक हो गया, मेरे को ऐसा लाइफ नहीं चाहिए, कसम से बता रहा मैं कैसा जीरा मैं चाहता है। मेरे को बस माल फूकने को मिलता है ना, मेरे को मस्त लगता है, समझा क्या। बहुत अकड़ है ना तोहरा में, जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं। उत्पल दत्त बेटा राम प्रसाद बड़े अच्छे संस्कार हैं तुम्हारे। ईश बेटा कम से कम पैर छूते हो तो जरा झुक कर छुआ करो, वरना पता नहीं चलता क्या कर रहे हो बेटा। आपके इंस्पिरेशन शाहरुख खान। ओके इतनी शिद्दत से तुम्हें पाने की कोशिश की है कि हर जर्रे ने मुझे तुमसे मिलाने की साजिश की है। बहुत तकलीफ देती है ये दुनिया। कमाल करते हो यार, एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी उसके बाद तो मैं अपने आप की नहीं सुनता, मैं और तो बच्चों पे हाथ नहीं उठाता। तुम सुन रहे हो ना, मैं किसी पे हाथ नहीं उठाता, लेकिन फिर भी मेरी बहन तो मुझको छोड़ के गई। आई, आई। नाना पाटेकर। अरे क्या है हाँ? लोग कहते हैं मोहब्बत है, अरे घंटा मोहब्बत है। मैं बताता हूँ क्या है मोहब्बत। मोहब्बत है मिर्ची नहीं बोले सुन धनिया पुदीना अदरक का तो अच्छा है। हाँ न खाता न पीता न सोता न जागता, सिर्फ एक गाना गाना तुझे नहीं खाता हो जरा सनम। अरे क्या खाक जाना, ऊपर वाले ने दुनिया बनाई देखा। हाँ बड़े अच्छे लोग हैं, यहाँ देखो धर्म जाति के नाम पे कट बढ़ रहे हैं। अरे लगा गले में फांसी, इनके लिए नहीं मरना ठीक है। जय हिंद जय भारत। अमिताभ बच्चन। ऋषभदम सबके बाप होते हैं, नमः शहंशाह। देखिए भाई साहब, मैं इस बात से बड़ा नाराज होता हूं कि उम्र के इस पड़ाव में आप अपने मां बाप का सहयोग नहीं देते। मेरे जितने भी चाहने वाले हो, आपके लिए मैं साबुन तेल मंजन अगरबत्ती बिनाई सीमेंट जाने क्या क्या बेचता हूं। मैं बस आप लोगों से एक विनती करना चाहता हूं। मेरे जितने भी दर्शक इस वक्त मुझे देख रहे हैं, अगर आपने मुझे कभी अहमियत दी है या फिर आपको लगता है कि आपको मेरी बात सुननी चाहिए, तो जब सड़कों पे मोटरसाइकिल चलाते हैं तो हेलमेट का इस्तेमाल जरूर करिए। क्योंकि आपको नहीं पता कि जब कोई आपका अपना आपको छोड़कर जाता है तो मां बाप पर, आपके परिवार पर पूरे जीवन किस तरह का बोझ रहता है। हो सकता है कि आपके हेलमेट लगाने से आपके साथ साथ आपके परिवार का भी जीवन बच जाए। मेरी बस आपसे यही विनती है। इरफान खान। दो भैया समझ लो, बड़ा तुमको समझना बहुत जरूरी है, समझते हो ना। अबे हम तो तुमको कहते हैं समझते हो ना। अबे हमारे लखनऊ के लोग बहुत होशियार है। अबे हमने एक लड़की को देखा सुबह, समझती हो, मतलब इतना कमाल का पाउडर लड़की ने चेहरे पे लगाया था कि गुरु हमको कैरम बोर्ड की याद आ गई। मतलब बाप मरा अंधियारे में बेटा पावर हाउस, समझ रहे हो। तो बड़े चलो फिनिश काम को फिनिश करो, दिमाग लगाओ। हाँ फिनिश। प्राण। बेटा साईं, लगता है लखनऊ में नए आए हो, वरना हमारे शेर खान को पहचानने में जो तुमने गलती की है इसकी सजा तुम्हें 35 कप चाय पिलाने के रूप में ही मिलती। हम लखनऊी लोग हैं,
हमारे यहाँ चिकन पहना भी जाता है और खाया भी जाता है। कहीं हम तुम्हें गुस्से में खा ना जाए बरखुरदार। धर्मेंद्र। माँ कसम, मेरा दिल इतना तकलीफ में जाता है। मैं आज तक एक बात समझ नहीं पाया। मेरा बेटा सनी पाकिस्तान से लड़ा और वो जीता। मैं गब्बर से लड़ा और मैं जीता। मेरी बीबी हेमा मथुरा से चुनाव लड़ी और वो जीती। लेकिन ये मेरा बॉबी कब तक बेरोजगारी से लड़ता है साहब? कब तक? शक्ति कपूर। आओ, अरे धक्क चिक्की हाय। अरे मैं ऐसे बाप के औलाद हूं जिसका छोरे में जब तक खून न लगाओ उसका वो दिल न जाता। नंदो सबका बंदो। अनिल कपूर। मैं अनिल कपूर फ्रॉम मुंबई चेंबूर। मैं कितनी बार बोला होता भाई टेंशन नहीं लेने का, लेकिन फंस गया चक्कर में, समझे झकास। राज बब्बर। भाई कहने को तो ये कहना पड़ता है, लेकिन इतिहास इस बात का गवाह है कि हमारे सामने जब भी किसी परिंदे ने पर फैलाए हमने उसके परों को काट के अपनी हवेली में चुनवा दिया है। राजकुमार। जानी, न तीर से न तलवार से बंदा डरता है तो परवरदिगार से। अजय देवगन। हमें तो अपनों ने लूटा, खैरों में कहा दम था। मेरी किस्ती थी जो भी वहां जहां पानी कम था। एक साथ बोलो जुबा केसरी। फरहान अख्तर। Oh my God, I'm very talented guy, trust me. दिलों में बेताबियां लेकर चल रही हो तो जिंदा हो तुम। नजरों में ख्वाबों की बिजलियां लेकर चल रही हो तो जिंदा हो तुम। ऋतिक रोशन। I mean, wow! This is fantastic, unbelievable. I mean, मैं लखनऊ कल रात को आया, उसके बाद में मेरी माँ ने मेरे को बोला रात को घर आयो, चलो अभी जाके दूध में मिला के बॉर्नवीटा पीते हैं। मेरी माँ हमेशा कहती है कि बॉर्नवीटा पीना चाहिए, लेकिन ये कभी नहीं कहती कितना पीना चाहिए। कल 4 गरम ग्लास पी लिए। पूरी रात मैंने क्या क्या किया मैं ही जानता हूँ। ऐसा नहीं करना चाहिए, मुझे लूज मोशन हो गया माँ। इन सभी ने मेरी पावर का गलत इस्तेमाल किया। मैं आ रहा हूँ माँ, मैं आ रहा हूँ। मिथुन। अरे माँ कसम, अपना नाम शंकर है। दुनिया जानती है कि जब दुनिया में सब कुछ सही चल रहा होता है, साला कोई विलन मेरी बहन को उठाकर भाग जाता है। शंकर को यह बर्दाश्त नहीं है। मां कसम जान से मार सकता है। जीतेंद्र। अरे ताकी, मैं सही कहता हूं। ये जो तुषार है ये मेरा बेटा नहीं है। मैं इसको नाले के पास से उठाकर लाया था। मैं सही कहता हूं, ये साला जब से मेरी जिंदगी में आया है मेरा बुढ़ापा बढ़ता जा रहा है। बस ओ करता है, मेरा दिल जलता है। गुलशन ग्रोवर। बैडमैन गन्ना चूस गए। अरे भाई मेरे दिल को पाया, मैं गन्ना चूस के खाया। ओए लेकिन उत्तर प्रदेश वालों से कभी नहीं बढ़ना चाहिए। यहाँ के लोग इतने टैलेंटेड हैं। ओए खड़े होके यहाँ से पान की पिचकारी मारेंगे, साला जहां पर फेंकेंगे वहीं गिरेगा। डर्टी माइंड। अक्षय कुमार शैतान लड़की बाबू भैया, मैं बता रहा हूँ। इसी लड़की ने 3 बार मेरा इंटरव्यू लिया। तीनों बार लास्ट टाइम में तो मेरे माइक सर पे मारा था। बता रहा हूँ इस बार तूने किया, छोड़ूंगा नहीं। ढोलकी के तू क्या देख रहा तू।